स्वागत है आपका देव की रसोई में। आज हम बनाना सीखेंगे चिल्ली पटेटो। शुरू करते हैं हम चिल्ली पटेटो बनाना। इसके लिए मैंने 5 मीडियम साइज के पटेटो ले लिए थे, जिन्हें मैंने छील कर इस तरह से लंबा लंबा काट लिया है। इसमें मैं डाल रहा हूँ 1/2 चम्मच नमक, 1/2 चम्मच लाल मिर्ची और थोड़ा सा फूड कलर। अब इसको मैं मिक्स कर रहा हूँ। अब इसमें मैं 5 चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल रहा हूँ। उसके बाद इसको मिक्स करके हम फ्राइंग कर लेंगे। अब हमारा तेल गर्म हो चुका है, हम इसको अब फ्राइंग शुरू कर रहे हैं। थोड़ी थोड़ी देर बाद इसको हिलाते रहें ताकि ये आपस में चिपके ना। अब ये पोटैटो फ्राई हो चुके हैं, अब हम इसको निकाल रहे हैं। लेकिन अभी हम इसको एक बारी और सॉस बनने के बाद दोबारा फ्राई करके उसमें डालेंगे ताकि खाते समय ये एकदम करारे से लगे। शुरू करते हैं चिल्ली पोटैटो की सॉस बनाना। पहले मैंने डाला है 1 चम्मच जिंजर गार्लिक और चिल्ली का पेस्ट। अब मैं इसमें डाल रहा हूँ चॉप ऑनियन, इसको थोड़ा सौते कर ले। अब हमारा गार्लिक पक चुका है, अभी इसमें हम डाल रहे हैं शिमला मिर्च की लंबी लंबी जूलियन, इसके लिए मैंने 1 कैप्सिकम यूज करी पूरी, 1 शिमला मिर्च, और अब इसमें डाल रहे हैं हम 1.5 प्याज। इसको हल्का सौते कर लेते हैं। अब इसमें डाल रहा हूँ मैं 1 चम्मच नमक आधा चम्मच व्हाइट पेपर और 1/2 चम्मच लाल मिर्च। अब ये सौते हो चुका है, इसमें मैं डाल रहा हूँ 2 चम्मच सोया सॉस और 3 चम्मच केचप, टमाटो केचप, और 1 गिलास, अब ये पकने के बाद 1 गिलास पानी। अब इसमें मैं डाल रहा हूँ 1/4 फूड कलर। और 3 चम्मच चीनी। और सिरका या विनेगर, जो भी आप कहते हैं, 1 चम्मच। चलो, मैंने 3 चम्मच कॉर्नफ्लोर को घोल लिया है। अब इसको मैं धीरे धीरे इसमें डाल रहा हूँ। साथ के साथ आपको देखते रहना है कि अगर आपकी ग्रेवी इसमें जो है गाढ़ी हो चुकी है तो इसको कम ही डालें, और अगर पतली रहे तो इसमें और डाल दें। अभी इसमें और चलेगा। अब ये पक चुका है, इसमें मैं 1 चम्मच शहद डाल रहा हूँ। अब बंद करके निकाल रहा हूँ। अब मैं इसे दोबारा से फ्राई कर रहा हूँ। आप अगर चाहें तो सिर्फ एक ही बार फ्राई करके डाल सकते हैं, लेकिन सिर्फ यही है कि ये दोबारा डाल के थोड़ा क्रिस्पी हो जाता है। मिक्स कर लेंगे, बस तैयार है आपका चिल्ली पटेटो। तो तैयार है हमारी चिल्ली पटेटो। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें व मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।